सो गाइस फाइनली वी आर बैक जोगिन। अंकल हाय कर दो। हाय यस हाय। हाय। अंकल के पास आना जो भी आएगा भाई बंदा, पक्की बात है। तो हम चल रहे हैं फटाक से, देखो सुबह के सुबह सनराइज़ हो चुका है, तो हम लोग निकलने की तैयारी में, सुबह सनराइज़ देखेंगे ऊपर चढ़ के। बाय शैवी, शैवी को बाय कर देते हैं और निकलने की तैयारी है। इट्स राइट नाउ 5:05। तो चल रहे हैं सीधा डायरेक्ट ऊपर के लिए। मौसम थोड़ा ठंडा है, ठीक है, लेकिन ज़्यादा ठंडा भी नहीं है कि बरहा नहीं आ रहा। इस टाइम हम लोग अपना वैसे हैं टॉपी में, तो हम लोग आराम से सर्वाइव कर पा रहे। बोतल रह गया, हाँ गूंगा बोतल भूल गया अपनी। बोतल पानी की नहीं लेगा तो उसको दिक्कत हो जाएगी बहुत ज़्यादा, तो एक पानी की बोतल लेके चढ़ेगा तो उसका काम बढ़िया रहेगा। भाई साहब देखो बिल्कुल खाई एकदम यहाँ से, ये देखो बंदा गया तो सीधा गया, वापसी नहीं है।